क्या हुआ? मजा है। भूख भी नहीं हो रही है? Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. साइड बेंडिंग में आना। सीधा नहीं, जैसे करवट लेते हैं ना वैसे। ऐसे। आगे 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 आगे। आगे, बेंड, ये सीधी, ये हाथ में देखना। सेम इसी तरह इस साइड पे। और सीधी आगे। बिल्कुल रिलैक्स। सीधे हो जाओ, बिल्कुल सीधे, बिल्कुल सीधे। रिलैक्स। छोड़ देनी है बिल्कुल टांग। पीछे थोड़े। रिलैक्स, छोड़ देनी है। सीधे हो जाओ बिल्कुल। क्या हुआ? मजा है। क्या बैठना है? उस तरफ आने करके।
ये हाथ इधर, यहाँ पे। ये दोनों हाथ इधर। हम्म। ऐसे ही जो है ना दोनों को दबाना, जब मैं पकड़ लूंगा तो अब दोनों को अप्रोक्सीमेट, वजन मेरे पे पीछे। अब लेट जाओ। उल्टे लेटना। सीधे लेटना। इधर। हाँ, इधर। चल, बस। ढीला छोड़ दो। ढीला छोड़ो। ढीला छोड़ो।